हेलो दोस्तों। तो कैसे हैं आप सब लोग। इस फैक्ट्स में जो आप लोग मंदिर देख रहे हैं यह ताजमहल से सैकड़ों साल पहले बना इंसानी हाथों का अद्भुत चमत्कार वेणुगोपाल मंदिर जो कि कर्नाटक में स्थित है। यह मंदिर 70 सालों तक पानी के अंदर था। फिर जब इसका जीर्णोद्धार हुआ तब लोगों ने ध्यान दिया कि इस मंदिर से बांसुरी की मधुर ध्वनि आती है, अतः इसे वेणुगोपाल मंदिर कहा जाता है। लेकिन आवाज कहाँ से आती है यह अभी तक रहस्य ही है। और आप लोग जो वीडियो में यह दृश्य देख रहे हैं यह मृदेश्वर मंदिर जो कि कर्नाटक में स्थित है उसका दृश्य। जरा देखिए कि हमारे उन धोती कुर्ता वाले इंजीनियरों ने कैसे इस मंदिर को बनाया होगा। यह सागरों से तीनों तरफ से घिरा हुआ है और इस मंदिर की खासियत यह है कि जो शिव भगवान की मूर्ति है वह 123 फीट ऊंची है।